I welcome you all to the next session of marketing, that is your FY BCom marketing. In previous sessions, we have started with price mix. We completed with what is price mix, and what are the variables including in price mix. Clear to it? And we also completed about pricing objective, ya fir importance of pricing. Clear to it? I'll just recall in 2 minutes, what is price? Price is nothing but the amount what you pay to buy the product in order to consume it. It may be product or service, that is called as pricing. Then what is price mix? Price mix is nothing but the variables or the terminologies which the marketer adopts in order to increase the demand for the product with respect to the price attraction is called as marketing price variable. Price variables are guidelines, rules and regulations with respect to the price. Clear to it? Okay, price variables are broadly classified into 3 categories, that is discount, then we have is term credit, and then we have resale price maintenance. First one is discount. Discount is nothing but the concession what is given on purchase or sale of the goods is known as discount. Discounts are further classified into 4 types, that is trade discount, then we have the discount what is given on catalog price is called as trade discount. Then we have bulk discount. Bulk discount is nothing but the discount what is paid or what is given on bulk quantities. Then we have is seasonal discount. Seasonal discount is the discount which is given to encourage the demand or to increase the demand before the season comes. And the last one is cash discount. Cash discount is the discount which is given on the purchases of goods and services for making payment on cash basis. This was in the part of discount. Whereas coming to the terms of credit, as you all know, today's economy is dependent upon the credit funda. Higher the credit given, higher will be the sales, higher will be the demand. And once the sales and demands are higher, production will be high, and therefore the producer will produce more, and in return he will earn much of larger economies to scale. This is what the terms of credit deals into. Terms of credit basically means on what basis and on what criterias and how the term of credit with respect to finance as well as with respect to the time, in accordance with the financial institution, the company arranges in order to increase the sale is called as terms of credit. Whereas the last one is resale price maintenance. Resale price maintenance is nothing but the price what the manufacturer quote as the at the least price on which the product is being sold in the market. This price is being implemented in the market only because to protect the interest of the consumer and to avoid the intermediary charging high rate of prices or high rate of commission in between. Clear to it? And we studied about what is pricing objective, ya fir what are the importance of pricing. First one is price is essential for marketing. Second one is price allocates resources. Next one is price determines the general standard of living. Then we have price regulates the demand. Then we have is price is a competitive weapon. Then we have price is a determinant of profitability. Itna hum logon ne kal padha tha. Today's session we will be dealing with factors influencing price. Jab hum koi product ki price ko determine karte hai ya koi product ki price ko jab hum set karne ki koshish karte hai to kuch factors hote hai jo usko influence karte hai, that are called as determinants. And there are 2 types of factors which are broadly categorized further, are called as internal factor as well as external factor. Theek hai? Factors are basically nothing but the determinants which influence anything. Anything here means pricing. Clear to it? Okay, let's start with. The marketing exercise executive set the product price between a lowest and an upper limit.
लो लिमिट एंड अपर लिमिट। मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव जब अपने प्रोडक्ट का प्राइस रखते हैं तो वो दो लिमिट के बीच में होता है, एक तो लोअर एंड एक तो अपर लिमिट। अपर लिमिट इज़ द हाइएस्ट वैल्यू दैट द कंज्यूमर इज़ लाइकली टू पुट ऑन द प्रोडक्ट और सर्विसेज ऑफर्ड। अपर लिमिट वो वैल्यू होती है जो प्रोडक्ट कंज्यूमर ऑफर कर सकता है एक प्रोडक्ट के बारे में, एंड लोअर लिमिट वो वैल्यू होती है जो कंज्यूमर मैन्युफैक्चरर उसके बियॉन्ड वो प्रोडक्ट को सेल नहीं करेगा, दैट इज़ द लोवेस्ट लिमिट। वेल द लोवेस्ट लिमिट इज द कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग प्रमोशन डिस्ट्रीब्यूशन द प्रोडक्ट्स ऑल एंड ऑल्सो इंक्लूड द रीजनेबल मार्जिन ऑफ द चैनल मेंबर्स। अभी क्या होता है मार्जिनल लोवेस्ट लिमिट क्या होता है, देखो जब भी कोई एक मार्केटर या एग्जीक्यूटिव मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव अपने प्रोडक्ट का प्राइस फिक्स करना चाहता है तो उसमें उसके सामने दो लिमिट्स होते हैं, एक तो अपर लिमिट। अपर लिमिट मतलब वो लिमिट जहाँ पर कंज्यूमर उसके बियॉन्ड आपको प्रोडक्ट के लिए प्राइस नहीं अफोर्ड कर सकते, एंड वेर एज लोअर लिमिट क्या है, लोअर लिमिट वो अमाउंट है जो मैन्युफैक्चरर चार्ज करता है प्रोडक्ट को, विच इंक्लूड प्रमोशनल रीजनेबल मार्जिन्स प्रमोशंस के और मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट के। क्लियर टू इट? ओके, द एक्चुअल प्राइस इज फिक्स समवेयर बिटवीन दिस टू एंटिटीज पॉइंट, और उसके बीच में कोई एक्चुअल पॉइंट सेट होता है। वाइल सेटिंग द प्राइस द मार्केटिंग मैनेजर इज इन्फ्लुएंस्ड बाय मेनी इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल फैक्टर्स। और जब प्राइस सेट करते वक्त मार्केटिंग मैनेजर बहुत सारे फैक्टर्स के बीच में सेट होता है, जिसको बोलते हैं इंटरनल फैक्टर्स एज वेल एज एक्सटर्नल फैक्टर्स। इंटरनल फैक्टर्स आर कंट्रोल्ड वन एंड द एक्सटर्नल फैक्टर्स आर द कंट्रोल ओवर विच द मार्केटिंग मैनेजर हैज़ नो कंट्रोल। इंटरनल फैक्टर्स एंड एक्सटर्नल फैक्टर्स में फैक्टर्स डिवाइडेड है। इंटरनल फैक्टर्स वो फैक्टर्स हैं जो मार्केटिंग मैनेजर के कंट्रोल में होते हैं, वेयर एज एक्सटर्नल फैक्टर्स आर दोज फैक्टर्स विच आर बियॉन्ड द कंट्रोल ऑफ द मार्केटिंग मैनेजर और मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव। लेट अस स्टडी ईच ऑफ दीज फैक्टर्स एंड नो दे हाउ दे इन्फ्लुएंस द प्राइसिंग ऑफ द प्रोडक्ट। चलो हम लोगों प्राइस पढ़ते हैं कौन से फैक्टर्स है वो, और वो प्रोडक्ट को कैसे प्रोडक्ट के प्राइसिंग पर कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं। दो टाइप के होते हैं, एक तो इंटरनल दैट इज कॉल्ड एज इंटरनल फैक्टर्स दैट इन्फ्लुएंस प्राइसिंग एंड एक्सटर्नल फैक्टर्स दैट इन्फ्लुएंस प्राइसिंग। इंटरनल फैक्टर्स आर कंट्रोलेबल वेयर एज एक्सटर्नल फैक्टर्स आर नॉट कंट्रोलेबल। क्लियर टू इट? ओके, चलो लेट्स मूव फर्दर। ओके, फर्स्ट वन इज़ ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर्स। ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर्स, फिर है मार्केटिंग मिक्स, फिर है प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, फिर है प्रोडक्ट कॉस्ट, एंड देन वी हैव इज प्रोडक्ट लाइफ साइकिल, देन लेंथ ऑफ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। दिस आर ऑल इंटरनल फैक्टर्स, और ये फैक्टर्स जो है ऑल सिक्स फैक्टर्स ये एक मार्केटिंग मैनेजर के कंट्रोल में होते हैं। ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर्स, ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर्स रेफर्स टू द अरेंजमेंट दैट अ फर्म हैज़ फॉर डिसीजन मेकिंग एंड इट्स इम्प्लीमेंटेशन। ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर्स वो फैक्टर्स होते हैं जो एक प्रोडक्ट का अरेंजमेंट एक ऑर्गेनाइजेशन अरेंज करता है अपने प्रोडक्ट के डिसीजन मेकिंग के लिए। नॉर्मली इन एनी फर्म डिसीजन मेकिंग फॉर प्राइस अकर्स एट टू लेवल्स, वन इज़ एट टॉप लेवल, और हर ऑर्गेनाइजेशन में डिसीजन मेकिंग दो लेवल पर होता है, एक तो टॉप लेवल पर दैट इज़ मैनेजमेंट लेवल विच डिटरमाइंस द प्राइस रेंज फॉर द प्रोडक्ट रेंज विथ रेफरेंस टू वेरियस मार्केटिंग सेगमेंट्स। एक जब भी प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड किया जाता है तो ये दो लेवल पर होता है, एक तो डिसीजन मेकिंग लेवल दैट इज़ मैनेजमेंट लेवल, और सेकंड वाला है द अदर लेवल दैट इज़ लोअर लेवल मैनेजमेंट दैट डील्स विद द प्राइसिंग डिसीजंस, और ये लोग प्राइसिंग डिसीजन से डील करते हैं। दिस प्राइस मैकेनिज्म इज़ द आउटकम ऑफ मार्केटिंग एंड प्रोडक्शन स्पेशलिस्ट। प्राइस मैकेनिज्म जो है ये आउटकम होता है मार्केटिंग का और प्रोडक्ट स्पेशलिस्ट का। प्रोडक्ट के बारे में जो स्पेशल बंदे होते हैं और मार्केटिंग बंदे होते हैं जिसको मार्केट के बारे में नॉलेज होती है, ये प्राइसिंग मैकेनिज्म उनके हाथ में दिया जाता है। फर्दर दे आर ग्रेटली असिस्टेड बाय कंप्यूटर ऑल्सो द प्राइसिंग डिसीजंस में बी कंसिडर्ड इन डिसेंट्रलाइज्ड। दस द वे इन विच एन ऑर्गेनाइजेशन इज मेड अप एंड फंक्शंस ग्रेटली इन्फ्लुएंस द प्राइसिंग डिसीजन। और जिस तरीके से एक ऑर्गेनाइजेशन फंक्शन करता है या वो बनता है या उसका जो टायर है वो बहुत इम्पैक्ट करता है प्राइसिंग डिसीजंस पर। क्यों? क्योंकि एवरी लेवल पर एवरी डिफरेंट डिसीजन इज़ बीन टेकन विद रिस्पेक्ट टू प्राइस एंड डिफरेंट एंगल्स ऑफ प्राइस इज बीन प्रोस्पेक्टेड देयर। नेक्स्ट वन है मार्केटिंग मिक्स। प्राइस इज़ एन इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट ऑफ मार्केटिंग मिक्स। मार्केटिंग मिक्स मतलब वो इंग्रेडिएंट वो मैकेनिज्म जो मार्केटर
यूज़ करता है अपने प्रोडक्ट को बढ़ाने के लिए, अपने डिमांड को बढ़ाने के लिए और प्रॉफिट अर्न करने के लिए। तो प्राइस उसका सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। क्यों? क्योंकि प्राइस एक ऐसा एलिमेंट है जो आपको रेवेन्यू जनरेट करता है फ्रॉम ऑल द फोर पीस। अदर फोर पीस आर कॉस्ट बेयरिंग पीस, बट प्राइस इज दैट पी ऑफ मार्केटिंग मिक्स विच विल हेल्प यू टू अर्न समथिंग, दैट इज जनरेट इनकम। However, while taking pricing decision, the other component mainly like product promotion and physical distribution cannot be neglected. Pricing decision should not be taken in isolation but together with the total marketing strategies. Pricing decision जो होता है ये isolation में नहीं लिया जाता है, मतलब सिर्फ उस पर concentration करके नहीं, other factors जैसे other elements जो है product promotion and physical mix, इनको भी दिमाग में रखा जाता है। ठीक है, price changes will bring in the desired result only if they are properly combined with the other components of marketing. Price जो आप चार्ज करते हो वो proper result जब ही लाएंगे तब उसके साथ other functions या other element of marketing properly work करते हैं। Price change charges that ignores the other element of marketing strategy have bought in disastrous results. ठीक है, price change में marketing के strategy में disastrous result ला सकते हैं अगर वो other components like promotion, product, physical distribution पे ध्यान नहीं देते हैं तो। क्लियर। नेक्स्ट वन इज़ प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन। प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन इज़ द एबिलिटी ऑफ द मार्केटर टू मेक द प्रोडक्ट डिस्टिंक्ट फ्रॉम अदर्स इन द मार्केट। पहले भी हमने पढ़ा है प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन क्या है, कि आप आपके प्रोडक्ट को कैसे सबसे अलग करते हो और सबसे यूनिक करते हो, उसके ऊपर भी आपका प्राइसिंग डिफर करता है। दिस डिफरेंस इज़ रिलेवेंट टू द कंज्यूमर्स एंड मे बी रियल और इमेजिनरी। ये रियल भी हो सकते हैं, ये इमेजिनरी भी हो सकते हैं। वन प्रोडक्ट कैन बी डिफरेंशिएटेड फ्रॉम अदर बाय द यूज़ ऑफ पैकिंग, डिज़ाइनिंग, कलर, शेप, एडवर्टाइजिंग, थीम्स एक्सेट्रा। Thus, toilet soaps, cakes are the same but can be differentiated by color or smell. Thus, a company may have different pricing for differential products. अभी जैसे हम बेकरीज में जाते हैं केक के लिए, भले वेट सेम हो केक्स का बट डिफरेंट प्राइस चार्ज किया जाता है डिफरेंट प्रोडक्ट्स को। क्यों? बिकॉज ऑफ द फ्लेवर्स व्हाट दे हैव बिल्ट इनटू इट, बिकॉज ऑफ द डिफरेंशिएशन, बिकॉज ऑफ द कलर, बिकॉज ऑफ द फ्लेवर्स, इट इज़ बीन डिफरेंशिएटेड। क्लियर टू इट? ओके। तो जैसे बेकरीज में जो केक होते हैं सेम वेट के होते हैं बट दे चार्ज डिफरेंट प्राइजेस टू द कंज्यूमर्स। वाई? बिकॉज ऑफ द कलर, बिकॉज ऑफ द फ्लेवर। चॉकलेट फ्लेवर विल हैव बेयर मच प्रॉफिट, मच रेट देन द अदर फ्लेवर्स। क्लियर टू इट? ओके। देन दस अ कंपनी कैन हैव डिफरेंट प्राइजिंग फॉर डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट। द फ्रेगरेंस ऑफ अ सोप कैन बी अ पॉइंट फॉर डिफरेंट प्राइजिंग। ऑल्सो द रेपुटेशन ऑफ द फर्म कैन बी, जैसे कि कुछ भी बेस हो सकता है, कोई भी बेस पर कंपनी अपने प्राइजिंग डिफर कर सकती है। जैसे कि आप लॉरियल का शैम्पूज अगर लोगे तो वाइट कलर शैम्पू जो आता है दैट विल बेयर डिफरेंट रेट। गोल्डन कलर के शैम्पूज डिफरेंट रेट करते बेयर करते, ब्लैक कलर का शैम्पू डिफरेंट रेट। ऑल्दो दे आर लॉरियल्स प्रोडक्ट ऑफ शैम्पूज बट दे विल बेयर डिफरेंट रेट बिकॉज ऑफ द फ्लेवर्स, बिकॉज ऑफ द इंग्रीडियंट वॉट दे हैव पुट इन टू एंड हैड मेड द प्रोडक्ट टू एन यूनिक लेवल। क्लियर टू इट? Therefore, the pricing has an impact on it because of product differentiation. Next one is product cost. Many of us think that cost differentiate determines the price of the product. That is, price is the cost plus profit. However, product cost mainly determines the existence of a business. It is the demand and the competition that determines the price. Cleared precisely, it is the market that determines the price and price that determines the cost. However, there is a cost relationship between price and cost. It is the effort at every firm to cover all the costs so that the firm has a fair chance of making a profit. Though profit earning and maintenance are the goals of all pricing, it may not always be possible to do so. Clear to it? Okay. मतलब कि क्या है कि जब आप एक ऑर्गेनाइजेशन के फैक्टर्स होते हैं, आपका प्राइसिंग मिक्स होता है, प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है, प्रोडक्ट कॉस्ट होता है, ये ऐसे फैक्टर्स है जो आपके कंपनी के अंदर ही होते हैं, आपके कंपनी के अंदर ही होते हैं, जिसके वजह से आपके प्रोडक्ट का कॉस्ट इन्फ्लुएंस हो जाता है एंड देयरफॉर इट बिकम्स द इंटरनल फैक्टर्स
फॉर डिटर्मिनेंट्स. क्लियर टू इट. प्रोडक्ट लाइफ साइकिल, प्रोडक्ट लाइफ साइकिल की वजह से भी कौन से स्टेज पर एक प्रोडक्ट है उसके ऊपर आपका प्रोडक्ट का प्राइस डिपेंड होता है. क्लियर टू इट. एंड देयरफॉर इट इज़ ऑल्सो सेड दैट प्रोडक्ट लाइफ साइकिल इज द फैक्टर्स विच इन्फ्लुएंस द प्राइजिंग फॉर द प्रोडक्ट. नेक्स्ट वन है लेंथ ऑफ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. आप कौन सा लेंथ अडॉप्ट कर रहे हैं. लार्जेस्ट द लेंथ हायर विल बी द प्राइस, स्मॉलेस्ट द लेंथ लोअर विल बी द प्राइस चार्ज टू द कंज्यूमर. एंड देयरफॉर इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू सेलेक्ट द प्रॉपर चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन फॉर चार्जिंग द प्रोडक्ट. क्लियर टू इट. ओके, नेक्स्ट वन फिफ्थ पॉइंट इज प्रोडक्ट लाइफ साइकिल. द प्राइजिंग पॉलिसी टू बी फॉलोड शुड बी इन कीपिंग विद द एज ऑफ द प्रोडक्ट. विद वॉट स्टेज ऑफ द लाइफ साइकिल द प्रोडक्ट इज इन टू विल डिसाइड द प्राइजिंग पॉलिसी टू बी फॉलोड. इन द प्रोडक्ट इंट्रोडक्शन स्टेट द प्राइजिंग पॉलिसी टू बी फॉलोड इज वन ऑफ द मेंटेन्स प्रेजेंटेशन. दैट इज द प्राइस आर केप्ट एट द लोवेस्ट पॉसिबल लेवल दस बिल्ड द गुडविल. इन द ग्रोथ स्टेज प्राइस कैन बी रेज्ड to an extent tolerated by the consumer. However, abnormal rise in is disastrous. In the product maturity stage, price can be raised by the following: the policy of market screaming, etc. However, this should be done with utmost care as the competitions are in action. जैसे कि मैंने आपको बताया था इंट्रोडक्शन स्टेज पर प्राइस कम होती है. क्यों? क्योंकि इस स्टेज पर आपका प्रोडक्ट मार्केट में इंट्रोड्यूस होता है. लोगों को आपके प्रोडक्ट के पास नॉलेज नहीं होती है, आपके प्रोडक्ट को कैप्चर करना होता है. जैसे ही आप ग्रोथ स्टेज पे जाते हो तो प्रोडक्ट का प्राइस हाई हो जाता है, उतना हाई हो जाता है कि जितना एक कंज्यूमर उस प्रोडक्ट को पैसे बेयर कर सके. नेक्स्ट वन है मैच्योरिटी स्टेज एंड डिक्लाइन स्टेज पर. मैच्योरिटी स्टेज पर भी प्राइस ज़्यादा होता है, बट एट अ डिक्लाइनिंग स्टेज द प्राइस गोज डम बिकॉज वहाँ पर आपका सेल गया होता है. एंड एट दैट स्टेज अगर आप फ्री भी देते हो तो कंज्यूमर उसको परचेस नहीं करता है. नेक्स्ट वन है लेंथ ऑफ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. इफ़ अ फर्म हैज़ अ लॉन्गेस्ट चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन द प्राइस टू बी पेड बाई द कंज्यूमर इज बाउंड टू बी हायर. इफ स्मॉलर चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन द प्राइस पेड बाई द कंज्यूमर विल बी स्मॉलर. बट अ साउंड चैनल मार्केटिंग कैन ब्रिंग अबाउट अ रिडक्शन इन द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट. लेकिन अगर हम सोचते हैं कि ऐसा है कि लार्जेस्ट चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है तो ज़्यादा प्राइस चार्ज किया जाएगा, स्मॉलेस्ट चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है तो स्मॉलेस्ट प्राइस चार्ज किया जाएगा. लेकिन ये तो फैक्ट है ही है. लेकिन अगर आप प्रॉपर मैनेजमेंट करते हो चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम प्राइस रखकर ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट भी अर्न कर सकते हो. तो दीज आर ऑल फैक्टर्स विच इन्फ्लुएंस द प्राइजिंग ऑफ द प्रोडक्ट इन द मार्केट. And these are all the factors which are controllable, which are in the hands of the marketer to control and to yield much and much and much of profit out of the price of the product. But आगे जो हम sessions में पढ़ेंगे that are external factors, वो product के वो marketer के हाथ में नहीं होगा. That is all in the market which is prevailed outside the business atmosphere. Clear to it? Okay. Thank you all. Please pin me on the email ID. If you have any doubts and queries, I'll answer you there and there itself. Am I clear to it? Okay. Be at home. Be safe. Thank you all. Thank you.